नमस्कार भाइयों, ये आज हम लेके आए 165 लीटर वीडियोकॉन का ये फ्रिज है। जो दिक्कत आ रही है वो ये आ रही है, इस फ्रीज़र के अंदर कुछ आवाज़ आ रही है पानी टाइप में, वो सुनिए अगर आप भी। ये देखो, इस तरह ये पानी की आवाज़ आ रही है, आपको आ रही होगी। तो भाई इस तरह की आवाज़ आए तो आपको क्या करना है, इसके अंदर एंटी मॉस्किटो चौक डालना है और इसमें गैस डालनी है थोड़ी, तब जाके इसमें कूलिंग चालू होगी। इसमें ये कूलिंग नहीं कर रहा था तो हमने ये चेक किया तो ये आवाज़ आ रही। तो भाई वीडियो कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।